तेस बेना राजा अवरना कोई डाड़े गारुड़ तुम सुनो हर वसे मन माहे गुर परसादी हर पाईए मत को परम पोला साचा जिस हर तम रास गोर मुख पूरा तिस शाबाश रूड़ी बाणी हर पाया गुर शब्दी विचार आप गया दुख कटिया हर वार सुईना रूपा संचिय धन काचा बेखछार शाह सदाए संच धन दुबदा हुए खुआर सचयारी सच संचया साचो नामे अमोल हर निर्माय लियु जलो पत साची सच बोल साजन मीत सुजान तू सरवर तू हंस साचो ठाकुर मन वसै हों बलिहारी तेस माया ममता मोहनी जिन कीती सो जान बिखिया अमृत एक है बूझे पुरख सुजान माया ममता मोहनी जिन कीती सो जान बिखिया अमृत एक है बुझे पुरख सुजान वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। परम सत्कार योग दीन दुनी दे मालक सतगुरु धन धन गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी दे सजे हुए पावन दरबार दीना हाजरियां भरदियां बड़े ही प्यार सत्कार सहित गुरु सवारिया ने आप सरबत संगत नूं महाराज की पावन बाणी का कीर्तन श्रवण करवाया है। सतगुरु गुरु नानक महाराज पातशाह जी की उच्चारण की हुई पावन बाणी ओंकार जिस दी लड़ीवार कथा विचार आप सरबत संगत रोजाना गुरु दरबार दीआं हाजरियां भरदियां श्रवण करदे हो महाराज धन गुरु नानक साहब कृपा करदे आ फरमाउंदे ने डाढ़ै रूढ़ा हर जीओ सोई। रूढ़ा दा अर्थ है सोहना सुंदर स्वरूप दा मालक। ओ अकाल पुरख वाहिगुरु सुंदर स्वरूप दा मालक है भाव उस वाहिगुरु दी हस्ती उस वाहिगुरु दी आइडेंटिटी पछाण सुंदरता दे नाल भरी पई है। भले ही गुरबाणी ने बयान कीता है भी अकाल पुरख का कोई निजी स्वरूप नहीं है उस दे मनुखां वांग नैण नक्श इत्यादक शरीर की घाड़त नहीं
ਉਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਬਾਬਤ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਨਿਰੰਕਾਰ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਆਕਾਰ ਨਹੀਂ। ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਅੱਖ ਉਸੇ ਵਸਤੂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਆਕਾਰ ਹੈ। ਤਿੰਨ ਕੁ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸਰਤਾਜ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਦੱਸੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਉਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਖ ਵੇਖ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਸਲੋਕ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਰੂਪ ਨਾ ਰੇਖ ਨਾ ਰੰਗ ਕਿਸ ਤ੍ਰਿਹੂ ਗੁਣ ਤੇ ਪ੍ਰਭ ਭਿੰਨ। ਭਿੰਨ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਵੱਖਰਾ। ਨਾ ਉਸ ਦਾ ਰੂਪ ਹੈ ਨਾ ਰੰਗ ਹੈ। ਰੇਖ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਬਣਾਵਟ ਆਕਾਰ, ਨਾ ਹੀ ਉਸ ਦੀ ਬਣਾਵਟ ਹੈ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਆਪਣੀ ਮੁਬਾਰਕ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਇਵੇਂ ਵਸਿਆ ਜਿਵੇਂ ਫੁੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਗੰਧੀ। ਪੋਹਪ ਮੱਧ, ਪੋਹਪ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਫੁੱਲ ਨੂੰ, ਪੁਸ਼ਪ ਨੂੰ। ਪੋਹਪ ਮੱਧ ਜਿਉਂ ਬਾਸ ਬਸਤ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਫੁੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਗੰਧੀ ਵਸਦੀ ਏ, ਇਵੇਂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਆਪਣੀ ਬਣਾਈ ਕੁਦਰਤ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਵਸਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਜੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੇ ਇਸ ਉਪਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖੀਏ, ਵਿਚਾਰੀਏ ਤਾਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਏ। ਫੁੱਲ ਵਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦਾ ਰੂਪ ਵੀ ਹੈ, ਰੰਗ ਵੀ ਹੈ, ਬਣਾਵਟ ਵੀ ਹੈ। ਇਹ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਪਸਾਰਾ ਇੱਕ ਫੁੱਲ ਵਰਗਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ। ਪਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਉਸ ਫੁੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸੀ ਹੋਈ ਸੁਗੰਧੀ ਵਿਖਾਈ ਦਿੰਦੀ ਏ? ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ। ਉਸ ਸੁਗੰਧੀ ਨੂੰ ਕੇਵਲ ਮਹਿਸੂਸ ਹੀ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਅਨੁਭਵ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਫੁੱਲ ਦੇ ਨੇੜੇ ਖੜਾ ਫੁੱਲਾਂ ਦੀ ਫੁਲਵਾੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਦੂਰ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰਦਾ? ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਫੁੱਲਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਮਿੱਠੀ ਪਿਆਰੀ, ਮਨ ਨੂੰ ਮੁਗਧ ਕਰ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਸੁਗੰਧ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਬੜਾ ਆਨੰਦ ਆ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਦੂਰੋਂ ਆਖਦਾ ਤੂੰ ਕਮਾਲ ਦਾ ਇਨਸਾਨ ਹੈ, ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਨੇ ਲਾਲ, ਪੀਲੇ, ਹਰੇ, ਚਿੱਟੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਸੁੰਦਰ ਰੂਪ ਏ, ਬੜੇ ਖਿੜੇ ਹੋਏ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਸੁਗੰਧੀ ਕਿੱਥੇ? ਦੂਰ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਮਨੁੱਖ ਨੇੜੇ ਖੜੇ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਸੁਗੰਧ ਕਿੱਥੇ? ਨੇੜੇ ਵਾਲਾ ਮਨੁੱਖ ਆਖਦਾ ਸੁਗੰਧ ਇਹਨਾਂ ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਏ, ਤੇ ਦੂਰ ਖੜੇ ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਆਖਿਆ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਵਿਖਾ ਕਿੱਥੇ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਦਿਸਦੀ ਨਹੀਂ, ਫੁੱਲ ਹੀ ਦਿਸਦੇ ਨੇ, ਸੁਗੰਧ ਤੇ ਦੀਦੀ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਖੜਾ ਸੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਉਸ ਨੂੰ। ਉਹ ਵਿਖਾਈ ਨਹੀਂ ਦਏਗੀ, ਜਿੰਨਾ ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹੋਏਗਾ ਉਨਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੇਗਾ। ਤੂੰ ਫੁੱਲ ਵੇਖ ਰਿਹਾ, ਫੁੱਲਾਂ ਦਾ ਰੂਪ, ਰੰਗ, ਆਕਾਰ, ਬਣਾਵਟ ਵੇਖ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਸੁਗੰਧ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸੀ ਏ। ਜਿੰਨਾ ਕੋਈ ਮਨੁੱਖ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹੋਵੇ ਉਨਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੇਗਾ ਵੀ ਸੁਗੰਧ ਹੈ। ਤੂੰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਵਿਖਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਇਹਦਾ ਪ੍ਰਮਾਣ ਤੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਇੰਨੀ ਦੂਰੋਂ ਵੀ ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਤੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਹੈ। ਬਸ ਇੰਨਾ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਵੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਤੂੰ ਨੇੜੇ ਹੋ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਠੀਕ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਮਨੁੱਖ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਮੁਬਾਰਕ ਬਾਣੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਸੰਸਾਰ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਉਸ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਨੂੰ ਕਰਤੇ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਉਹ ਹੈ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਭਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਨੇੜੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕੁਦਰਤ ਦੇ, ਉਹ ਆਖਦਾ ਵੀ ਕਿੱਥੇ, ਕਿਸੇ ਵੇਖਿਆ ਰੱਬ? ਜੇ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਵਿਖਾਏ। ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਿਚਾਰਵਾਨ ਦਾ ਇਹ ਬਚਨ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਉਹਨੇ ਲਿਖਿਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੀ ਹੋਂਦ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਰਦਾ, ਮੰਨਦਾ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਹੋਂਦ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਜਿਹਨੂੰ ਆਸਤਕ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਆਖਦਾ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਦੱਸ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ, ਉਹ ਰੱਬ ਦੀ ਹੋਂਦ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਵਿਖਾਈ ਨਾ ਦਿੰਦਾ, ਜੇ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਸਿੱਧ ਕਰ ਵੀ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹ ਬੜਾ ਔਖਾ ਵਿਸ਼ਾ, ਸਿੱਧ ਕਰਨਾ ਹੋਰ ਗੱਲ ਏ ਤੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨਾ ਹੋਰ ਗੱਲ ਏ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਜੋ ਸਿੱਧ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ, ਪਰ ਮਨੁੱਖ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਹੰਡਾਉਂਦਾ, ਜਿਉਂਦਾ ਤੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ। ਹੁਣ ਦੂਸਰਾ ਉਹ ਬੋਲ ਉਸ ਵਿਚਾਰਵਾਨ ਨੇ ਲਿਖਿਆ, ਬੜੀ ਗੱਲ ਕੀਮਤੀ ਕਹੀ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਆਸਤਕ ਨੂੰ, ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਤੂੰ ਸਿੱਧ ਕਰ ਵੀ ਹੈ ਉਹ, ਪਰ ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ ਕਿੱਥੋਂ ਸਿੱਧ ਕਰੇ? ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੀ ਪਕੜ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਇਹ ਗੱਲ।
रूप रंग बनावट उदा कोई है नहीं, आकार उदा कोई है नहीं, सिद्ध करना उन्हों बड़ा कठिन है दिमागी बनतर नाल। पर उन्हें अगली गल जड़ी लिखी कहन लग्या भी जेड़ा उदी होंद तो मुनकर है ना वह भी इन्ना ही कहिंदा भी आ दलीलां कुछ दे देंदा भी एवें ना हुंदा जे हुंदा ते एवें क्यों वापरदा जे हुंदा ते, पर ओ नहीं है जे कहा जाए उस बंदे नूं जेड़ा नहीं मनदा उन्हों कह जाए तू सिद्ध कर उह नहीं है। जिवें आस्तक बंदा कुछ दलीलां दिंदा ना फिर कुदरत किवें बणी, फिर मनुख किन्ने बनाया जे रब नहीं तां इन्नियां की दलीलां नास्तक कोल हुंदियां ने। वो कहिंदा फिर संसार च पाप क्यों हुंदा जे रब है तां, फिर संसार च लोग क्यों दुखी हुंदे ने जे रब है तां, फिर उथल पुथल क्यों हुंदी है जे रब है। वह भी कुछ दलीलां दिंदा है, पर जे उहनूं कहा जाए भी तू सिद्ध कर नहीं है तो हुण सिद्ध कर भी है सिद्ध कर नहीं है, ये दोवें सवाल ही बड़े निगूणे जे और एवें खलजगण विच फसण वाले ने। गरीब नवाज गुरु ग्रंथ साहिब महाराज की मुबारक बाणी ने कहा जिहड़ा भी अपने अंतर आत्मे दे नेड़े हुंदा है गुरु दे उपदेश राही संसार कुदरत विच उस नूं वसदिआं होइआं महसूस करदा है उस लई तां उह है, पर जिहड़ा केवल रूप रंग आकार तक सीमित हो के वेखणा चाहुंदा है भी उहदा रूप की है रंग की है बनावट की है उहदे वास्ते उह नहीं है क्योंकि उह महसूस नहीं करदा, तो झगड़ा नहीं इस गल दा। कोई सवाल है सतगुरु गुरु नानक महाराज का एक शब्द पढ़दे आरती विच सहस तब नैन नन नैन है तो ही को सहस पद बेमल नन एक पद गंध बिन सहस तब गंध इव चलत मोही सब मैं जोत जोत है सोए तिस दे चानन सब मैं चानन होए गुर साखी जोत प्रगट होए। तो सवाल है उस अकाल पुरख वाहिगुरु दी होंद नूं अपने आप विचों सारे मनुखां विचों महसूस करना। धर्म यह कहिंदा है मनुख दे वैर भाव तदों मिटदे ने, मनुख दा मन सावां ते पदरा तदों हुंदा है, वह मनुख मात्र लई अपना आप मनुख तदों कुर्बान करन वास्ते तुरदा है जदों सभना दे अंदर एक अकाल पुरख वाहिगुरु दी होंद ते हस्ती नूं महसूस करदा है और उहदे मन दे अंदर यह ख्याल पैदा हो जांदा है कि हे अकाल पुरख वाहिगुरु इस संसार दे सारे जीव माटी एक अनेक भांत कर साजी साजन हार है, ना कश पोच माटी के भांडे ना कश पोच कुंभार है। उन्हूं यह महसूस होया भी उस अकाल दी करते दी होंद सभना जीआं दे विच इको जिही है, बहुविध भांडे घड़े कुंभारा। सतगुरु आखदे उस अकाल पुरख वाहिगुरु दा भावें कोई जारा रूप नहीं है, जिथे उहदे सुंदरता दी गल गुरबाणी करदी है उथे सुंदरता दा अर्थ उहदी होंद सुहप्पण भरी है, कुरूपता नहीं उहदे च, उह सुंदर सरूप दा मालक है। ते जे उहदा रूप ही कोई नहीं जे उहदी बनावट कोई नहीं फिर उह सोहणा किवें होया। महाराज उहनूं सुहप्पण दा नां तां दिंदे ने क्योंकि उह शुभ गुणां दा खजाना गुणी निधान है ते गुण करके गुरु साहिब आखदे ने सोहणा है। इही मिसाल महाराज मनुख दे जीवन ते टकाउंदिआं कहिंदे मनुख दा रूप रंग बनावट बड़ी सुंदर होवे बड़ा सोहना होवे उहदे रूप दे चर्चे होण पर जे उहदे कर्म चंगे नहीं ना ते उहदे तों वध कुरूप दुनिया दा बंदा कोई नहीं। ते जे मनुख बाहरी तौर ते बड़ा सुंदर है पर उहदे कर्म कुरूप ने अंदर हिरदा पलीत है तां गुरबाणी आखदी है हर के नाम बिना सुंदर है नकटी नक कटिया होया उह कुरूप आदमी है। नाम बिना कुबज कुरूप पर सुंदर स्वरूप उहनूं मन्निया गुरबाणी ने सेई सुंदर सोहणे साध संग जिन बहिणे हर धन जिनी संजया सेई गंभीर अपार जीओ। दातार धन गुरु गोबिंद सिंह साहिब महाराज दे जीवन की एक साखी पढ़ते सां भी एक नौजवान नूं जिहड़ा कि कोई किरत भी ना करे ते अपने तन दा बड़ा ख्याल रखे भी मेरे हाथ ना मैले होण मेरा रूप विगड़ जाएगा मेरे वस्त्र गंदे हो जाणगे बड़ा ख्याल हर चीज दे उत्ते बड़ा तंग दिल जिहा। महाराज उस नूं कहिंदे ने भी जवाना पानी दा प्याला लैके आ प्यास लगी है। वह जांदा है भर लिआउंदा है महाराज आखदे ने पानी तां गंदा है। वह फिर गया बर्तन मांजिया हथ धोते पानी साफ पाया फिर लियाया तीन चार बार गुरु साहब इको ही दलील दिंदे ने कि पानी ठीक नहीं यह गंदा है। अखीर वह कह उठा कहण लग्या महाराज ये तां मैं पूरा सफाई दे नाल बर्तन भी साफ कीता पानी भी साफ लियांदा है तुसी बार बार ये गल कहिंदे हो भी पानी शुद्ध नहीं साफ नहीं मैला है
सतगुरु मैं तो पूरी कोशिश की थी है भी हाथ भी साफ होन, भांडा भी साफ होवे, पानी भी साफ होवे। गुरु गोबिंद सिंह साहब महाराज नूं केवल इतनी गल कहिंदे ने, साफ ते है पानी, साफ ते है बर्तन, पर असी ये गल इस करके कहिए भी जेड़े हाथ भला नहीं करदे, नेकी नहीं करदे, कुछ सेवा दे काम च हिस्सा नहीं लेंदे, कुछ किरत नहीं करदे, ये हाथ पलीत ने। तू अपनी चमड़ी दे बचाव वास्ते, अपनी शरीर दी सुंदरता ते छवि नूं बचाई रखण वास्ते कोई हीला नहीं करदा, कोई यतन नहीं करदा। तेरे अंदर ही अंदर जेड़ा है, तू अपने आप नूं हर वेले शिंगारण दे यार विच ही लगा रहिंदा है। ना तू मां बाप की सेवा करदा है, ना संगत की सेवा करदा है, ना भले लई कोई उद्यम करदा है, ना अपने आप लई कोई यतनशील है। इस हालत विच तां तेरे हाथ भावे वेखण वास्ते साफ ने पर सब तो गंदे ने, क्योंकि काम नहीं आए, सब तो भेड़े ने। गुरु महाराज का समझाउण दा भाव यह है कि तन की सुंदरता ही सारा कुछ नहीं हुंदी, मन की सुंदरता, ख्यालां की सुंदरता, कर्मां की पवित्रता बहुत अर्थ रखती है, बहुत सुचजी हुंदी है। मैं अक्सर एक उदाहरण दिया करदा, शेरे पंजाब महाराजा रणजीत सिंह जिन्हां दे चेहरे दे उत्ते चेचक दे दाग सन, ते एक अख उन्हां दी बचपन दे विच चेचक दी बीमारी दा शिकार हो के चली गई, एक अख नाल उह वेखदे सन, एक अख नहीं सी, सारे चेहरे दे उत्ते जिहड़े सन चेचक दे दाग सन, जिहड़े कि हट नहीं सन सकदे किसे भी तरीके नाल। ताकत सी, गुण सी, हुनर सी अंदर, ते हुसन वाले लोग उहदा पाणी भरदे सन, जिन्हां दे पल्ले बड़ा रूप सी ना, अकल सी, अकल ते हुसन दोवें गुणा दे मालक बंदे उहदी ताबिया बहिंदे सन, उहदे हजूर हथ बन के हथ जोड़ के खलोंदे सन। हुण जिहड़े आदमी दा चेहरा भी इक रूप है, संसारक तौर ते उहदे कोल कोई बहुता विद्या दा भंडार भी नहीं सी, उह पढ़िया लिखिया भी नहीं सी, शेरे पंजाब महाराजा रणजीत सिंह क्योंकि माहौल ऐसा सी, पर उहदे एक हुनर ने, एक गुण सी उहदे अंदर कि उह ताकत नूं अपने कंट्रोल विच रख सकदा सी, एक हुनर सी उहदे अंदर कि वह अपनी बुद्ध दे नाल, अपनी सोच दे नाल, उसने तमाम झगड़े वाले माहौल दे विच गुलामी की छट हंडा रहे लोगों नूं आजादी दित्ती, एक राज दित्ता बना के। हुण मैं कई बार सोचदा भी एक उदाहरण, एक प्रतीक है भी उहदे कोल एक गुण सी, किसी ने उहदे चेहरे दे दागां दा जिक्र नहीं किया, किसी ने उहदी एक अख दे काणे होण दा जिक्र नहीं किया, सारिया ने उहदी राज भाग दे सोहले गाए, उहदी वडियाई कीती, उहदी ताकत नूं सिर नवाया। इहदा भाव है भी तन दी सुंदरता वाले जिहड़े दिन रात अपने आप नूं सवारन ते लगे सन, जदों उहदे सामणे हुंदे सन ते अख नीवी कर लैंदे सन, उहनूं कोई संग नहीं सी भी मेरे चेहरे दे उत्ते चेचक दे दाग ने ते एक अख मेरी वेखदी नहीं, नकारा है, उहदी अख नीवी नहीं सी हुंदी शर्म नाल, पर सामने हुसन वालियां दी, सुहापन वालियां दी, ते ताकत अकल वालियां दी अख उहदे सामने नीवी हो जांदी है। एक प्रतीक है भी मनुख दे जीवन दे अंदर तन दी सुंदरता ही बहुत कुछ नहीं, जे उहदे कर्मां विच सुंदरता है, जे उहदे पल्ले कोई हुनर है, गुण है, ते उह माण पा जांदा है संसार दे अंदर। धर्म दी दुनिया कहिंदी है हे मनुख, मैं तेरे कर्मां दी पवित्रता वेखणी है, तेरे मन दा सुहापन वेखणा है। गुरु नानक साहब जी का एक पावन शब्द श्री राग दे अंदर, उस विच गुरु साहब आखदे ने मन दी दशा बयान करदे होए सतगुरु कहिंदे ने, लब कुत्ता कूड़ चूड़ा ठग खादा मुरदार, पर निंदा पर मल मुख सुधी, अगन क्रोध चंडाल रास कस आप सलाहना, ए कर्म मेरे करतार, चस्का मेरे अंदर, लोभ मेरे अंदर, ईरखा मेरे अंदर, द्वैष मेरे अंदर, नफरत मेरे अंदर, ए कर्म मेरे करतार, हे अकाल पुरख वाहिगुरु आ मेरे कर्म ने, मेरे कर्मां वल जे तू वेखे ते इन्ने पलीत ने, इन्ने कोझे काम ने मेरे, मेरे कर्मां च जरा जिन्ना भी सुहापण है नहीं, इन्ने क्रूप कर्म ने मेरे। सतगुरु धन गुरु नानक साहब एक शब्द विच कहिंदे ने कि हे अकाल पुरख वाहिगुरु, एक स्वान दो स्वानी नाल भड़के भौंकै सदा बयाल, कूड शुरा मुठा मुरदार, धानक रूप रहा करतार, मैं पात की पंध न करनी की कार, हों बिगड़े रूप रहा बिकराल।
बिगड़े रूप दार ते बड़ा कोझा रूप है मेरा। ते ए रूप तन दा नहीं बयान कर रहे गुरु नानक साहब, ए रूप कर्मा दा बयान कर भी जे मेरे कम वेख किन्ने कोझे ने, जे मेरे तन ते सोहना पहरावा होवे, जे मैं बाहरों बड़ा सोहना लगन वाला होवां, हे अकाल पुरख वाहिगुरु पर तू तो मेरे कर्म वेखने ने ना, मेरे कर्म वाल वेख, मेरे कर्म विच की ए फाही सुरत मलूकी वेस, हौ ठग वाड़ा ठगी देश, खरा सियाणा बहुता भार, धानक रूप रहा करतार। धानक दा अर्थ शिकारी, शिकारियां वाला मेरा रूप है। हुण शिकारी दे कोल की हुंदा, एक दो कुत्ते उन मगर लाए हुंदे ने, एक रस्सा फड़िया हुंदा एक हथ विच जां मोढ़े ते पाया हुंदा कि शिकार नूं बन्न के लियाउणा है, जे मार लिया। कुछ हथियार हुंदे ने उहदे कोल, रौला रप्पा पाउंदा, चीकां चंगाड़ा मारदा, उह अपने शिकार दे पिछे भजदा है। सतगुरु गुरु नानक महाराज आखदे ने, हे अकाल पुरख वाहिगुरु, बाहरों तां भावें वेस फरिश्तियां वाला होवे, रूप रंग बनावट बड़ी वधिया होवे, लोक सलामा पै करन मेरे रूप रंग ते बनावट नूं वेख के, मेरे पहरावे नूं वेख के, पर मेरे अंतर आत्मे वल झात मार के वेख, मैं पत की पंद न करनी की कार, हों बिगड़े रूप रहा विकराल। विकराल दा अर्थ है बड़ा भयानक, विकराल भयंकर, बड़ा विगड़िया कोझा और बड़ा ही भयंकर रूप है मेरा अंदरों। हुण ओ मेरे अंतर आत्मे दा जिहड़ा स्वरूप है, अंतर आत्मे दा जिहड़ा रूप है, बनावट है, वह कोझी है। ते गुरु साहब आखदे ने, बंदिया अपने आप नूं अंदरों भी ते सवारण दे कुछ आहर कुछ यतन कर, जे तू ओ ना कर सकिया। सतगुरु गुरु नानक साहब महाराज ना बनारस गए, बनारस विच उतों दे साधुआं ने पंडतां ने कठिया होके गुरु साहब नूं एक प्रश्न किया, कहण लगे जी तुसी केड़ी संपर्दा दे साधु हो। हजूर मुस्कुराए, कहण लगे भी रब ने इको ही मनुख जाति पैदा की, उन्हां मनुखां दी भीड़ विचों मैं भी एक मनुख हाँ। कहण लगे जी तुसी किहो जे साधु हो, तुहाडे चेहरे दे उत्ते ना कोई साधुआं दा चिन्ह है, ना कोई साधुआं दा पहरावा है, ना तुहाडे मत्थे दे उत्ते गोपी चंदन तिलक है, ना तुहाडे तन दा वेस वेख के लगदा वी तुसी साधु हो, ना कोई साधां वालियां निशानियां तुसी धारण कीतियां ने, तुहानू किवें मन्नीए वी तुसी साधु हो। गुरु साहब मुस्कुराए, हजूर ने कहा भी मैं कदों आके मैनू साधु मनो, मैं कहा? कहने लगे जी नहीं, फिर भी तुहाडे जिहड़े श्रद्धालु तुहानू प्यार करन वाले तां कहिंदे ने ना वी तुसी साध सुभा दे मालक हो, ते रब दा बड़ा अदब प्यार रखदे हो, ते नेक आचरण वाले हो, तुसी साधु करके ही ते मन्ने जाने हो, पर तुहाडे चेहरे ते निशानी तुहाडे पहरावे दे उत्ते कोई भी ऐसी नहीं भी तुहानू साधु मन्निया जाए, जदों के साधु कोल आ चीजां होणियां जरूरी ने। महाराज मुस्कुराए, जरूर कहिंदे जे मन ठीक ना होवे ते निशानियां धार के बंदा साध हो जांदा है। मन लो बंदे दा अंदर खाली है, उहदे च कोई रब दा गुण नहीं, कोई नेक अमल नहीं, कोई बंदे दे मन अंदर रब दा भय नहीं, धर्म की कोई कमाई नहीं, नेक आचरण नहीं, उच्चा किरदार नहीं, ते खाली बंदा बाहरों चिन्ह धारण कर लवे, मत्थे ते तिलक वड्डा सारा ला लवे, खास किस्म दे कपड़े पा लवे, फिर ठीक है। हजूर गुरु नानक साहब उन्हां नूं समझाउंदे, साल ग्राम बिप पूज मनावो सुकृत तुलसी माला, राम नाम जप बेड़ा बांधो दया करो दयाला, काहे कलरा सिंचो जन्म गवावो, काची टैग दिवाल काहे गच लावो। हजूर आखते लाभ की होएगा, कलर वाली जमीन नूं पानी देण दे बराबर है, जे मनुख ने अपने आचरण नूं नहीं सवारिया, आचरण कोझा रखे पर बाहरों निशानियां सारियां साध होण दियां बंदा धारण कर ले, इहदे नाल की फर्क पैंदा, बाहर दा रूप ते बन जाएगा, निखर जाएगा, जे अंदर दा रूप ना बनिया ते रब अकाल पुरख भगवान दे दर ते बंदा कबूल है धर्म की थ्यूरी मुताबक। कहण लगे जी गल तां तुहाडी ठीक है। हजूर कहण लगे फिर इन्हां चिंतावां तों मुक्त होवो, इहदी चिंता करन दी बजाय इन्हां बंदे दे किरदार नूं संभालण दी चिंता वधेरे करो, क्योंकि असल इंसान उहो ही है जिहदे पल्ले किरदार है। असल बणतर उसे इंसान दी है साधुआं वाली, जिहदे मन दे अंदर रब दे गुण ने, जिन्हें अपने आचरण नूं साधन दा कोई ना कोई आहर ते यतन कीता है। तुसीं दिन रात तिलक दी चिंता करदे रहिंदे हो, दिन रात पहरावे नूं वेख के साधु, इतना तां ठग भी पूजा करा जाणगे, इवें तां चोर भी बाहरों निशानियां पहन के ते आखेगा मैं साध हां, तुहाडे कोल तां कोई बदल नहीं ना इस गल दा, पर आचरण नूं वेख के, आचरण दी उच्चता ही साध होण दी निशानी है।
मैं कई बार सोचदा गरीब नवाज गुरु नानक महाराज जिन्हां ने पंडित चतुरदास ते होर तमाम पंडतां ते साधुआं दे टोलियां नूं इह जवाब दिता, जे किते अज उस उन्हां दी चर्चा हो रही होवे ते उह कहण बाबा जी जरा अपने घर वल वी ते नजर मारो ना, तुसीं समझाउण आए कांशी च सानूं भी बाहर दे पहरावे ही साधु होण दी निशानी नहीं हुंदे, तुहाडे सिख वेखो की पै करदे ने, इन्हां नूं वी बस पहरावा चाहीदा है, जिन्ना चौड़ा लम्मा उन्ना साध वड्डा, इन्हां दी वी ते बस इहो ही निशानी है ना, 10-12 बंदियां दी धाड़ मगर होए ते मन्निया जांदा भी कोई रज्जा पुज्जा चंगा उच्ची सुरत वाला साध, क्योंकि चेले ज्यादा ने, चेलियां दी गिणती वेख के अज साध दा स्टेटस मन्निया जांदा है। अज इखलाक दी गल किरदार दी गल कोई नहीं करदा, पर खिमा करना गुरु के प्यार वालियो, लालो नाल ना कदे धाड़ां तुरियां ने ते ना ही तुरना है पीड़ां ने, लालो तां विचारा कल्ला ही किले घड़ेगा जिथे भी घड़ेगा, मरदाने वर्गे गुरसिख दे नाल बहुतियां पीड़ां नहीं तुरनियां, वह कल्ला ही रहेगा, पर साध होण दी निशानी उन्हां दे पल्ले है, बाकियां कोल ते विखावे ने विचारे अपने तोरी फुलके वास्ते अडंबर पए करदे ने तुर जांदे ने। गुरु गरीब नवाज गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जिहड़ी बात समझाउंदे ने कि मनुख दे आचरण विच सुहपण होवे ते उह असल सुहपण है, सुंदरता है, तन नूं ते बंदा अपनी लोड़ वित मुताबक सवारदा ही रहिंदा है, और इस सवारन दा उहदा हक वी है, सवारदे उहने रहिणा है। पर महाराज ने यह बचन कीता है, अकाल पुरख दा भले कोई बाहरी रूप नहीं पर वह अकाल वाहिगुरु, क्योंकि गुणा का खजाना उहदे च गुण ने, वह गुणी निधान होण करके अपना रूप सुंदर रखदा है। रड़ रूढ़ा हर जियो सोई, अगे कहिंदे ने तिस बिन राजा अवर ना कोई, ओही सारी खलकत दा इको एक मालक है, उहदा ही हुक्म चल रहा, उहदा ही राज सब पासे है, जिन्हों भगत कबीर साहब जी आखदे कौ हर समान नहीं राजा, ए भूपत सब दिवस चार के झूठे करत दिवाजा, ए संसार दे राजे जिहड़े ने चार दिन की अपनी खेड है, चार दिन अपनी नौबत चले बजाए, अपना ढंडोरा पिटदे ने तुर जांदे ने, कोई नवा आ जांदा है, पुराने नूं लोक भुल जांदे ने, नवें दे गुलाम हो जांदे ने, इह चक्कर संसार दीआं हुकूमतां दा इवें ही चलदा रहिंदा निरंतर। इहनूं गुरु ग्रंथ साहिब महाराज कहिंदे मन बिलास बहु रंग घणा, दृष्ट भूल खुशियां, शतर धार बादशाहियां, विच संसे परियां, भाई रे सुख साध संग पाया, लिखिया लेख तिन पुरख विधाता, दुख संसा मिट गया, धन पाती वड भूमिया, मेरी मेरी कर परिया, हुक्म चलाए न संग होए वरतै अपरिया, सबको वसगत कर लयोन बिन नामै खाक रलिया। गुरु महाराज इन्हां दी बात कहिंदे आखदे ने भी इह चार दिन की अपनी नौबत वजा रहे ने, चार क दिन की गल है, खेड है, तुर जाणगे। और गुरु गरीब नवाज बाणी च आखदे भगत कबीर साहब कहिंदे भी मौत ना सभना नूं इको जिहा कर दिंदी है, राजा परजा समकर मारे ऐसो काल बिडानी रे, ऐसा विडप्पण है काल दा, सबनां नूं बराबर कर दिता उसने। बस मनुख अपनी औकात अपनी समर्था अपनी पाया भुल के जदों जीउंदा है ते बहुत कुछ करदा है अपने जीवन च, बड़ियां उच्चियां छालां मारदा है, पर कुदरत सब दियां छालां इको जिहियां कर दिंदी है। सतगुरु गुरु ग्रंथ साहिब महाराज आखदे ने राड़े गारुड़ तुम सुनो हर वसै मन माहे, जेडे जोगी सप पालिया करदे सन उन्हां दा इह ख्याल सी कि जे सप डस जाए ते इक मंत्र हुंदा है, ओह मंत्र पढ़िया सप दा जहर कट जाए, उन्हां दे ख्याल सन जहर कटाउण लई सप दा मंत्र पढ़दे सन। गुरु साहब प्रतीक ही वरतदे, गारुड़ दा अर्थ इलाज, दरअसल ओह इलाज सी अगले दे मन नूं त्रवास देण वास्ते, क्योंकि जोगियां नूं लोक मंनदे सन कि इह बंदे बहुत पहुंची होई चीज ने। वैसे एक गल दा ख्याल करना, उन्हां जिहड़े पुराने साधु सन तुरे फिरदे जंगलां विच रहिणा, पिंडां विच आउणा, अपनी लोड़ दा समान लैणा लोकां घरों, मंगणा तंगणा ते चले जाणा, उह जंगलां च रहिण करके कई बीमारियां दा जड़ियां बूटियां दा इलाज लभ लिया उन्हां ने, क्योंकि लगातार कई पीढ़ियां जंगलों में रहन करके बंदा अपनी लोड़ लभ लैंदा है, लोड़ दी पूर्ति दे सोर्स लभ लैंदा है, यह मनुख दे अंदर कुदरत ने सुभा पाया। जिथे मनुख जेहो जे खिते च रहिंदा है, जेहो जे उथों दा पौन पानी ओहो जे साधन पैदा कर लैंदा है, सारे संसार अंदर ही यह चक्कर चलदा है। जंगलों च रहे
ਉੱਥੇ ਨਿੱਕੀਆਂ ਮੋਟੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੇ ਇਲਾਜ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੱਭਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਏ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਜੜੀ ਬੂਟੀ ਕੀ ਕਰਦੀ ਏ, ਕਿਹੜੀ ਜੜੀ ਬੂਟੀ ਕਿਹੜੇ ਰੋਗ ਨੂੰ ਠੱਲ ਪਾ ਸਕਦੀ ਏ, ਆਰਾਮ ਦੇ ਸਕਦੀ ਏ, ਦਰਦ ਤੋਂ ਕਿਹੜੀ ਬੂਟੀ ਖਾਧੀ ਜਾ ਸਕਦੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੰਗਲ ਚ ਉਹ ਆਯੁਰਵੈਦ ਦੇ ਇਲਾਜ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਦਾਰੂ ਦਰਮਲ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਣਾ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਖਣਾ ਜੀ ਢਿੱਡ ਪੀੜ ਏ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਖਣਾ ਸਿਰ ਪੀੜ ਏ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਖਣਾ ਤਾਪ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੁਝ। ਉਹ ਸਰਦੀ ਬਣਦੀ ਜੋ ਜੜੀ ਬੂਟੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਉਹ ਦਵਾਈ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਜਾਂਦੇ ਸਨ। ਕੁਝ ਜੜੀਆਂ ਬੂਟੀਆਂ ਸਾੜ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਭਸਮ ਸਵਾਹ ਬਣਾਈ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਵੀ ਉਹ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਦੇ ਦੇਣੀ ਹੁੰਦੀ, ਤੇ ਉਹ ਜੜੀ ਬੂਟੀ ਸੀ। ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਖਣਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਬਾਬਿਆਂ ਚ ਇੰਨੀ ਬਰਕਤ ਏ, ਇਹ ਤਾਂ ਸਵਾਹ ਦੀ ਚੁਟਕੀ ਦੇ ਦੇਣ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਆਰਾਮ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਹੁਣ ਉਹ ਆਯੁਰਵੈਦ ਤਾਂ ਚੱਲਿਆ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਚੁੱਲ੍ਹਿਆਂ ਦੀ ਸਵਾਹ ਵੰਡਣ ਵਾਲੇ ਆ ਗਏ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟ੍ਰੈਂਡ ਉਹ ਹੀ ਰੱਖਿਆ, ਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਵੀ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਕੀ ਏ, ਪਰ ਸਵਾਹ ਜ਼ਰੂਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੇਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ, ਪੀਣ ਵਾਸਤੇ, ਸਿਰ ਚ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਤੋ ਲੋਕ ਦਵਾਈ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਸਵਾਹ ਖਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਉਹ ਰਾਖ ਭਸਮ ਬਣਾਈ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਜੜੀਆਂ ਬੂਟੀਆਂ ਨੂੰ ਸਾੜ ਕੇ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਦਵਾਈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਨਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਬੜਾ ਅਦਬ, ਲੋਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਡੀਕਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਆਉਣ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਅਸੀਂ ਇਲਾਜ ਲਈ, ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਹਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਮਿਲ ਗਈ ਉਹਨੇ ਆਪੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਭੇਟਾ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ, ਅਹਿਸਾਨ ਮੰਨਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹੋਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਸਨ ਉਹ ਵੇਖਦੇ ਸਨ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਪਹਿਰਾਵਾ ਸਾਧੂਆਂ ਵਾਲਾ ਪਾਇਆ ਤੇ ਦਿੱਤੀ ਸਵਾਹ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਰੂਪ ਵਿੱਚ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਓਗੇ। ਅੱਜ ਵੀ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਯੁੱਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਲੋਕ ਸਵਾਹ ਖਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਚ ਕੱਖ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਸਾਦੀ ਸਵਾਹ ਹੈ ਉਹ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਲੋਕ। ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਭੁਲੇਖਾ ਇਹ ਟਿਕਿਆ ਵੀ ਸਾਧੂ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਵਾਹ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਆਰਾਮ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪੁਰਾਣੀ ਗੱਲ ਕੋਈ ਹੋਰ ਸੀ, ਚਲਾਕ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਆਪਣੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਸਾਧਨ ਬਣਾ ਲਿਆ। ਉਹ ਪਾਣੀ ਦਿੰਦੇ ਸਨ ਸੱਤ ਕੱਢ ਕੇ ਜੜੀਆਂ ਬੂਟੀਆਂ ਦਾ, ਇਹ ਪਾਣੀ ਚ ਫੂਕਾਂ ਮਾਰ ਕੇ ਦੇਣ ਲੱਗ ਪਏ। ਗੱਲ ਕੀ ਸੀ, ਕਿੱਥੋਂ ਤੁਰਦੀ ਏ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਆ ਕੇ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੀ ਏ, ਪਰ ਸਾਰੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਣੀ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਹਿਰਾਵਾ ਧਾਰਮਿਕ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਮਗਰਲਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਪਹਿਰਾਵਾ ਧਾਰਮਿਕ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਕੰਮ ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਉਹ ਸਵਾਹ ਦੇ ਕੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਫੂਕਾਂ ਮਾਰ ਕੇ, ਅੱਜ ਵੀ ਤੇ ਉਹੀ ਕੰਮ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਨਾ। ਬਸ ਇਹ ਅੰਤਰ ਸੀ ਇਸ ਗੱਲ ਵਿੱਚ। ਗਾਰੂੜ ਦਾ ਅਰਥ ਹੁੰਦਾ ਇਲਾਜ, ਉਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਲਾਜ ਜਾਣਦੇ ਸਨ ਵੀ ਸੱਪ ਡੱਸੇ ਤੇ ਆਹ ਜੜੀ ਬੂਟੀ ਖਵਾ ਦਿਓ। ਇਸ ਢੰਗ ਨਾਲ ਜੰਗਲਾਂ ਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲ ਐਸੇ ਜ਼ਹਿਰੀਲੇ ਕੀੜਿਆਂ ਦੇ ਡੰਗਣ ਦੇ ਇਲਾਜ ਸੁਭਾਵਕ ਆ ਜਾਂਦੇ, ਜਿੱਥੇ ਬੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਆਪਣੀ ਜੀਣ ਦੀ ਸਹੂਲਤ ਵੀ ਪੈਦਾ ਕਰ ਲੈਂਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਇਲਾਜ ਸਨ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਇੱਥੇ ਗਾਰੂੜ ਸ਼ਬਦ ਜਿਹੜਾ ਇਲਾਜ ਲਈ ਵਰਤਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਠੀਕ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੰਦਾ ਸੁਭਾਅ, ਮੰਦਾ ਆਚਰਣ, ਮਾੜੇ ਪਾਸੇ ਦੀ ਲਗਨ ਦਾ ਡੱਸਿਆ ਹੋਇਆ ਬੰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਮੰਦੇ ਆਚਰਣ ਦਾ ਜ਼ਹਿਰ ਫੈਲ ਗਿਆ, ਉਸ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕੀ ਏ? ਹਰ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਉਪਦੇਸ਼ ਦੁਆਰਾ ਹੀ ਉਹਦਾ ਇਲਾਜ ਹੈ। ਗੁਰਮੁਖ ਕੋਈ ਗਾਰੜੂ ਤਿੰਨ ਮਲ ਦਲ ਲਾਈ ਪਾਏ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਖਦੇ ਨੇ ਮਾਇਆ ਮਮਤਾ ਮੋਹਣੀ ਜਿਨ ਵਿਣ ਦੰਤਾ ਜਗ ਖਾਇਆ, ਮਨਮੁਖ ਖਾਧੇ ਗੁਰਮੁਖ ਉਭਰੇ ਜਿਨੀ ਸੱਚ ਨਾਮ ਚਿਤ ਲਾਇਆ। ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਆਖਦੇ ਨੇ ਵੀ ਮਾਇਆ ਰੂਪ ਸੱਪ ਦਾ ਡੱਸਿਆ ਹੋਇਆ ਬੰਦਾ ਕਦੋਂ ਬਚਦਾ? ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਦਾ ਗਰੜ ਸ਼ਬਦ ਮੁਖ ਪਾਏ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦਾ ਤਬੀਅਤ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਦਾ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਖਦੇ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦੀ ਹਰ ਪਾਈਐ ਮਤ ਕੋ ਭਰਮ ਭੁਲਾਏ। ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹਰੀ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੁੰਦੀ ਏ। ਮਤਾਂ ਕੋਈ ਭਰਮ ਵਿੱਚ ਭੁੱਲਿਆ ਰਹੇ, ਇਸ ਭੁਲੇਖੇ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋਏ, ਮਤ ਕੋ ਭਰਮ ਭੁੱਲੈ ਸੰਸਾਰ, ਗੁਰ ਬਿਨ ਕੋਈ ਨਾ ਉਤਰਸ ਪਾਰ। ਕੋਈ ਮਤਾਂ ਲੱਖ ਭੁਲੇਖੇ ਪਾੜ ਲਵੇ ਆਪਣੇ ਮਨ ਅੰਦਰ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਕਮਾਈ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਸੱਚ ਦੀ ਸੋਝੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਸੋ ਸਾਚਾ ਸ਼ਾਹ ਜਿਸ ਹਰ ਧਨ ਰਾਸ, ਉਹ ਅਮੀਰ ਹੈ, ਉਹ ਸ਼ਾਹ ਹੈ, ਉਹ ਦੌਲਤਮੰਦ ਹੈ, ਜਿਸ ਹਰ ਧਨ ਜਿਹਦੇ ਪੱਲੇ ਰੱਬੀ ਗੁਣ ਨੇ। ਨਹੀਂ ਤੇ ਬੰਦਾ ਬਹੁਤ ਦੌਲਤ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਕੰਗਾਲ ਹੈ। ਕਈ ਲੋਕ ਵੇਖੀਦੇ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਸੋਰਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ, ਸਹੂਲਤਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ, ਘਰ ਪਰਿਵਾਰ ਚ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਹੈ ਮਾਇਕ ਤੌਰ ਤੇ, ਪਰ ਚਾਰ ਜੀ ਨੇ ਮਹੀਨੇ ਬੀਤ ਗਏ, ਇਕੱਠੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ, ਬੋਲੇ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਕੁ ਕਲੇਸ਼ ਹੈ ਵੀ ਫਰਕ ਕੇਵਲ ਇੰਨਾ ਹੈ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਜੰਗਾਂ ਮੈਦਾਨ ਚ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਨ, ਅੱਜ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰੀ ਚ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਗੱਲ ਕੇਵਲ ਇਹਦੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਵੀ ਹੈ,
परिवार दे वरतों विहार का ज्ञान, भाव मैं मेरे कहण का इना है कि साधन बहुत ने, सहूलत बहुत ने, घर बड़ा वड्डा है, पर रहण वाले बड़े छोटे ने, उन्हां च किरदार नाम की चीज ही कोई नहीं। एक दूजे के दुख का किसी नूं नहीं पता, एक दूजे की खुशी च खुश होण दा किसी नूं नहीं पता, एक दूजे की रिस्पैक्ट का नहीं पता, एक दूजे दे नाल कोई रिलेशन ही ऐसा नहीं भी क्या जा सके भी ये बंदियां दे अंदर एक दूजे लिए त्याग भी है, कुर्बानी भी है, प्यार भी है, भावना भी है। हुण ऐसे माहौल नूं असीं की कहीए? गुरु महाराज कहिंदे ने जे मनुख दे अंदर उह त्याग निकल जाए ना, कुर्बानी निकल जाए, सेवा, दूसरे दे दुख विच मदद करन दी भावना, परउपकार, मिठा बोलना, नेक नीयती, तां बंदा रह ही बंदा नहीं जांदा, बंदा बंदा नहीं रह जांदा। ये चीजां ही ने जिहड़ियां इंसान नूं बाकी जीवां नालों वख करदियां ने, ते जे इस बंदे दे अंदरों यह चीजां खत्म हो जाण, इंसान इंसान नहीं रह जांदा सही मायनियां च, ये पशुआं दे पद्धर ते आके खलो जांदा। ये चीजा ही ने जिहड़ियां इहनूं इंसान नूं उत्तम बनाउंदियां ने, जिहड़ियां इस इंसान नूं श्रेष्ठ करदियां ने। सतगुरु महाराज आखदे ने ਉਹ ਅਮੀਰ ਹੈ, ਸ਼ਾਹ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਕੋਲ ਇਹਨਾਂ ਗੁਣਾਂ ਦੀ ਪੂੰਜੀ ਜਿਸ ਨੇ ਕਮਾਈ ਏ, ਇਕੱਠੀ ਕੀਤੀ ਏ, ਜਿਹਨੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਅਸਲ ਆਨੰਦ ਪਾਇਆ ਹੈ। ਗੁਰਮੁਖ ਪੂਰਾ ਤਿਸ ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਗੁਰੂ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਉਹਦਾ ਆਤਮਕ ਜੀਵਨ ਮੁਕੰਮਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਗੁਰੂ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਵੀ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਹੈ ਤੇਰੇ, ਤੂੰ ਇਹ ਰੱਬ ਦੇ ਗੁਣ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਲਿਆਂਦੇ ਨੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਜੀਵਨ ਕਿਵੇਂ ਪਾਇਆ? ਰੂੜੀ ਬਾਣੀ ਹਰ ਪਾਇਆ, ਗੁਰ ਸ਼ਬਦੀ ਵਿਚਾਰ।